नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग एकदम स्वस्थ और मस्त होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं करूँगा अनबॉक्सिंग। ये जो एसडीडी मंगाई थी मैंने सीगेट की एक्सपेंशन 2 TB की। तो इसका मैंने एक कवर मंगाया है अमेज़ॉन से और ये मुझे आई गेस 150 का पड़ा है। तो इसे खोल लेता हूँ मैं। एक सेकेंड दीजिए। हाथ से तो रख ले। तो आइए दोस्तों, मैं इसे अनबॉक्स कर लेता हूँ। एक सेकेंड दीजिए। तो मैं इसे कट कर रहा हूँ, वो एक हाथ से ना थोड़ा ऐसे दिक्कत रहती है। तो वहाँ इसमें निकल ही जाएगा। तो ये रहा दोस्तों कवर। तो इस प्रकार से पैकेजिंग में आया है। तो हाँ, इस प्रकार से पैकेजिंग में आया है और ये साउंड्स कंपनी का है। 99 लिखा हुआ है, बट 150 रुपीज़ का ये पड़ गया था। ठीक है, 140 150 इतने का ही चलता है। तो कुछ इस प्रकार से कवर है। तो नॉर्मल ऐसे पेपर बैग वाली पैकेजिंग है और ये लिखा है राइट अ रिव्यू एंड रिसीव 50 क्विक कैशबैक। तो हाँ, ये सब आजकल सभी दे रहे हैं भाई, 5 स्टार रिव्यू दो और 50 रुपये का कैशबैक। तो ये वैसे बंद करवाना चाहिए, क्योंकि ऐसे ये एक काइंड ऑफ पेड रिव्यू हो गया। ठीक है, लोग 50 रुपये के चक्कर में ऐसे 5 स्टार रेटिंग दे देते हैं, तो जो कि सही नहीं है। ओरिजिनल ताकि बाइंग गाइड में हेल्प मिल सके सबको। तो कवर में निकाल देता हूँ। ठीक है, ये रहा एक चीज़, इसे अंदर ही डाल देता हूँ। बाकी कुछ इस प्रकार से आपका कवर आ जाता है यहाँ पे। मतलब हाँ, बेसिक सा ही कवर है, इतना कुछ वो नहीं है, बेसिक सा ही है कोई। मतलब हाँ ठीक है, आपको रखने के लिए चाहिए तो डिसेंट सा ऐसे ही कवर आते हैं इनके। बाकी आप और रेंज पे भी जाएंगे तो वहाँ से भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये रही मैं एसटीडी, मैं इसमें डाल के देख लेता हूँ। ये केरी और ये रही इसकी केबल। तो केबल को रखते हैं इस साइड पे, मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, इसके अंदर घुसा के आप रख सकते हैं केबल को। ये रख दिया हमने केबल और इसे आप इसके अंदर ऐसे फिट कर देंगे। ये लिखा तो हुआ था पर अच्छा नहीं, आ जाएगी आ गई। ये पूरी एकदम फिट आई है। ठीक है, हल्का सा भी जगह नहीं है। शायद ये 1 TB वाले के लिए है, लिखा हुआ था उस पर शायद 2 TB भी, तो इसलिए। और मेनली साइज़ था सही है, मतलब ठीक लगा मुझे। आप चाहे तो आप भी ऑर्डर करा सकते हैं। एंड सेफ्टी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये हार्ड डिस्क है, गिरते ही दिक्कत आ जाती है अगर इसकी डिस्क हल्की से भी हिल विल गई। तो हाँ, इसे संभाल के रखिएगा, इसलिए मैंने इसका एक कवर भी मंगाया है। सो थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। नेक्स्ट वीडियो, टिल देन गुड बाय। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा।